अस्सलामुअलैकुम बहनों भाइयों, आज हम बनाएंगे आलू का पुलाव, जिसे कराची में तहारी भी कहते हैं और आलू का पुलाव भी बनता है, ये कहते हैं इसे। इसके लिए हमने ये चावल लिए हैं, बासमती टोटा है हमारे पास। साबुत हो तब भी कोई मसला नहीं है, टोटा हो तब भी कोई मसला नहीं है। ये बासमती के चावल हैं, आधा किलो चावल है हमारे पास। इसको हम भिगो देंगे अभी। जब तक हम इधर भिगोएंगे, इधर हम जैसे धो के और साथ ही हम ऊपर चढ़ा देंगे मसाला बनाने के लिए। इसके लिए हमने तकरीबन 1 पाव आलू लिए हैं, और आलू अपनी मर्ज़ी से डाल लें जितने आपको पसंद है उतने। ये 2 अदद छोटी साइज़ प्याज है, इस तरीके से हमने काट लिए। और ये देखें, ये साथ हमने 2 अदद टमाटर हैं हमारे पास मीडियम साइज़ के, इसको हमने इस तरीके से काट लिए हैं। ये 8 से 10 जवे लहसुन के हैं, एक छोटा सा टुकड़ा हमारे पास अदरक का है। चलो, और ये 5-6 हरी मिर्ची है, 5 दाने हैं, बाकी ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये आधा कप हमारे पास दही है, ये हमने ले ली। अच्छा, ये ज़ीरा आधी चम्मच, 2 मोटी इलायची, 3 अदद दालचीनी के टुकड़े और 2 लौंग, और जीरा मूतू आधी चम्मच, और नमक आधा चम्मच। ये हमने ऊपर रखा घी, इसमें हमने ये घी में हमने डाल दिया, ये देखिए 1 चमचा भर के घी डाल दें इसमें। और साथ हमने डाल दी खड़े मसाले अंदर ही कड़काने के लिए हमने डाल दिए। ये देखिए, जब वो थोड़ा सा उसको अच्छी तरह कड़क जाए, काले नहीं करने, उसके बाद डाल देने प्याज़ों को हमने करना है ब्राउन, हल्का ब्राउन। ये देखें, ये ज़ीरा, ये जीना मोतू, और ये नमक, ये आधी आधी चम्मच है, ठीक है। जीना मोतू थोड़ा कम रखना होता है, आधी चम्मच पूरा नहीं डालना, हल्का कम रखना है, आधी चम्मच से भी कम ही रखें। और नमक चेक कर लिया करें। ये हमने प्याज ब्राउन हुए तो हमने डाल दिए टमाटर को हम थोड़ा सा गलाएंगे, इसके अंदर भूनेंगे ताकि ये गल जाएं। अंदर घुले हुए टमाटर साबुत अच्छे नहीं लगते, टमाटर घुल जाएं तो अच्छा जायका आता है। ये हमारे पास थोड़ी सी काली मिर्ची हमने ले ली साथ, तकरीबन आधी चम्मच, छोटी आधी चम्मच है। ये हमने आधी हरी मिर्ची अंदर डाल दी इधर भुनाई में, ये अंदर ही घुल जाएगी इसके अंदर। इसमें हम लाल मिर्ची नहीं डालेंगे, हम हरी मिर्ची में ये जो भुनाई होगी इसी का जायका आ जाएगा, और काली मिर्ची का बहुत ही मज़ेदार पुलाव बनेगा। ये देखिए, ये अब हमारा हो गया। अब हम ये सारे गरम मसाले और नमक वगैरह डाल रहे हैं इसमें। टमाटर हमारे थोड़े गल चुके हैं। यहाँ पे हमारे टमाटर गल चुके हैं। ये हम अदरक और लहसुन, ये इसका पेस्ट डाल रहे हैं। साथ हमने आधी दही डाल दी है, आधी हम 2 मिनट के बाद डालेंगे। थोड़ा सा बुनाई करके फिर हम आधी डालेंगे। यही स्टेप होता है असल बनाने का। ये देखें, आधी हम अब डालेंगे, पहले वाली थोड़ी बुनाई करके फिर हम आधी दोबारा डालेंगे। ये डाल दी, और यही स्टेप होता है असल इसके जायके का। असल जो मज़ा जायके बनता है वो इसी में ही बनता है। अब हम पानी लगा देंगे। आधा किलो चावल हमने गिलास से नाप लिए थे, किसी भी बर्तन से नाप लें। उसके जैसे 2 गिलास चावल हैं तो आप 3 गिलास पानी डाल दें। चावल आपके नरम नहीं होंगे। ये हमने 3 गिलास पानी डाल दिया है।
पानी को उबाला आ गया है। अब हम डालेंगे आलू इसमें। जब उबाला आ जाए फिर आलू डालने। पहले आप आलू डालेंगे तो आलू गल जाएंगे ज़्यादा। ये देखें, अब हम डाल रहे हैं ये 3-4 टहनियाँ हमने ले ली पुदीने की, ऐसे ही लंबी लंबी उसको धो के डाल दें। ये बहुत ही ज़्यादा खुशबू आती है इसकी, बहुत ही मज़ेदार चीज़ बनती है ऐसे। अब हम डालेंगे चावल इसमें। हमने डाल दिए चावल। पानी गया है सूख, आग तेज़ कर दी थी, पानी सूख गया। अब हम लगाएंगे इसको दम। देखिए, ये हमने 5 मिनट के लिए दम लगा दिए। 10 मिनट के लिए लगा दें, 10 मिनट के लिए लगा दें। बाकी अगर आपका दिल मुतमईन नहीं हो तो आप 12-13 मिनट छोड़ दें, कोई मसला नहीं है। ये अब 15 मिनट हो गए तकरीबन, हमने भी 15 मिनट छोड़ा है। चावल हो गए हमारे तैयार, बहुत ही प्यारे, बहुत ही जायकेदार, प्यारी खुशबू। इसको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और रेसिपी को यूज़ करके देखें, हमें कमेंट्स में बताएं। अल्लाह हाफिज़।